नमस्कार, मैं राजहंस आप लोगों के सामने YouTube के माध्यम से अपनी कविता संग्रह अभ्यर्थना प्रस्तुत कर रहा हूँ, जो हमारे समाज के मौजूदा हालात को इस प्रकार बयां करती हैं जो आपके दिलों को छू लेगी। इस पुस्तक में कुल 51 कविता हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। आप अपना प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में लिखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के बीच शेयर करें तथा लाइक अवश्य करें। ऋण। बीत गए गुलामी के दिन, फिर भी भारत संभल न पाया। भ्रष्टाचार और भ्रष्ट नीतियां सबके मन में अभी भी छाया। भूल गए उनके कष्टों को जीवन जिसने दाव लगाया। घृणा और द्वेषों का साया सबके मन में अभी भी छाया। झेलता रहा पूर्वजों ने दुख, खुलकर सांस कभी न पाया। लूट खसोट और बेईमानी सबके मन में अभी भी छाया। जिसने अपने संतानों को इतना दृढ़ और सबल बनाया, अब तुम मुझको ये बतला दो, क्या तुम उनका ऋण चुकाया। शहर की नियत। शरीर कप कपा रहा बारिश की इस कहर में, कोई नहीं देखता किसी को भी शहर में। वो छतरी वाले बाबा मुझे भी जरा ढक ले, हंसकर मुझे वो कहते मैं भीग जाऊं पगले। करती हृदय को कंपित बादल की गड़गड़ाहट, पल पल मुझे डराती बिजली की करकराहट। शरीर को शिथिल करे हवा की सरसराहट, दरवाजा बंद होते सुनकर किसी की आहट। कोई नहीं तुम्हारा कोई नहीं हमारा, देखो शहर की नियत कोई नहीं सहारा। पुष्प की बिनती। एक पुष्प माली से कहा तुम मुझे कहाँ ले जाती हो। पड़ती हैं वीर की चरण जहाँ वह धरती मुझे बुलाती हैं। चढ़ जाऊं राजा के सब पर गहनों की शोभा बनू कहीं। प्रेमी माला में गुथ जाना मेरे मन की यह भाव नहीं। चढ़ता हूँ देवों के सिर पर इसका मुझको अभिमान नहीं। बन जाऊं प्रेमी की माला इसका मुझको अरमान नहीं। वीरों के दर्शन जब होते मैं धन्य बहुत हो जाता हूँ। हे माली मैं पुलकित होता जब वीर कदम रज पाता हूँ। मातृभूमि की रक्षा को जाते हैं लाखों वीर जहाँ। मैं तुझसे करता हूँ बिनती मुझको केवल ले चलो वहाँ, मुझको केवल ले चलो वहाँ। है अभिलाषा मेरी इतनी, है अभिलाषा मेरी इतनी, सूरज सा चमका दू धरती, चंदा सा शीतल मैं कर दूँ उपवन सा महका दू धरती। बादल से मैं वर्षा लेकर निर्मल स्वर्ग बना दू धरती। फूलों से मैं खुशबू लेकर खुशबूदार बना दू धरती। नील गगन से तारों लेकर दुल्हनिया सी सजा दू धरती। आसमान से बिजली लेकर चकाचौंध बना दूं धरती। अपने ध्वज का हरा रंग ले हरियाली से भर दूं धरती। ईश्वर से पद वंदन करके पूजा योग्य बना दूं धरती।